फाइनली मेरे घर पे कोई नहीं है और मुझे लगी बहुत जोरों की भूख। सो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपनी मम्मी को कॉल करूं और पूछूं मम्मी मुझे भूख लग रही है। बट मैं हूँ फूडी और मुझे टिंडे की सब्जी और रोटी नहीं खानी। रोटी तो मुझसे खाई नहीं जाएगी। हाँ। सो आज हम रिव्यू करेंगे वाओ के मोमोज, बट नॉट द फ्रोजन वन जिनका टेस्ट पहले बहुत ज्यादा बकवास था। मैंने एक्स्ट्रा डिप नहीं दी है, जिसके लिए मैंने एक्स्ट्रा 20 रुपीज पे किए हैं। दिखने में तो काफी ज्यादा अच्छे दिख रहे हैं। 5 पीसेस थे बट एक मैं पहले निकाल चुकी हूँ। सो मैं पहले ही खा चुकी हूँ बट कुछ तुम्हें खा के बताऊंगी क्योंकि मुझे इसका रिव्यू फिर से देना है। इफ यू आर अ स्पाइसी लवर ना भाई तुम पागल हो जाओगे। हटाओ यार इस चम्मच को, मुझसे नहीं होता। लुक एट दिस। मेंशन किया था that it is spicy, it is damn spicy like and if you are a spicy lover ना बहुत टेस्टी है। लाइक तुम हेवन में पहुंच जाओगे। मेरा हार्ट में ठीक है गाइस, मैं इसे 10 में से 11 रेट करूंगी गाइस, इतना टेस्टी है। बाय द वे डोंट फॉरगेट टू कमेंट व्हाट शुड आई ट्राई नेक्स्ट इन माय नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।